हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल वीसी क्लासेस में। आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर 2 बोट्स एंड स्ट्रीम्स, नाव एवं धारा। बोट्स मीन्स नाव, स्ट्रीम मीन्स धारा। अब इस पे कौन कौन से फार्मूला जो पिछले चैप्टर में हम बताए थे उसी चैप्टर से यह भी आधारित होता है। जैसे बताए हैं क्या, डिस्टेंस इज क्या होता है जी, स्पीड इनटू टाइम होता है। यानी डिस्टेंस का हिंदी मीनिंग होता है दूरी। क्या होता है, दूरी इज इक्वल क्या होगा, चाल गुने समय। अब देखिए, यदि यह दूरी का यूनिट किलोमीटर होगा तो यह चाल का यूनिट किलोमीटर पर घंटा में होगा, और इसका यूनिट क्या हो जाएगा जी, घंटा में। यदि इसका यूनिट मीटर में होगा तो इसका यूनिट मीटर पर सेकेंड में होगा, जबकि इसका यूनिट सेकेंड में होगा। हम पिछले वीडियो में बताए थे कि 1 किलोमीटर पर घंटा इज इक्वल कितना मीटर पर सेकेंड होता है। तो हम बताए थे यह बड़ा यूनिट है, बड़ा से छोटा में आना है तो छोटा बट्टा बड़ा यानी 5/18 से गुना करते हैं। जब यही 1 मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर घंटा में बदलना है तो छोटा से बड़ा में जाना है तो 12 छोटा करते हैं। इसी तरह यह चैप्टर है। और अगला देखते हैं इसी का नेक्स्ट बेसिक कंसेप्ट क्या होता है। देखिए अगला कंसेप्ट क्या है, हम लोग बचपन में पानी में बहुत सारा तैरे होंगे, चाहे अभी भी कभी ज़रूरत पड़ता है तो चलते हैं पानी में। तो यह होता है धारा। देखिए ऐसे धारा होता है, इसे हम कहते हैं क्या, धारा। तो क्वेश्चन आता है कि यह जो धारा है तो इसमें धारा में कौन कौन आदमी तैरता है। तो कौन कौन आदमी सर सकता है, जैसे इस धारा में तैरने के लिए क्या क्या हो सकता है। तो स्टीमर तैरता है, नाव तैरता है, तैराक तैरता है, इसमें चलता है कि नहीं बहुत सारा। तो यह सभी इसमें तैरते हैं। तो देखिए इसमें कंसेप्ट बता रहे, जो इसमें तैर रहा है उससे, जैसे स्टीमर, नाव और तैराक, तो इसको हमेशा मानना है इसकी चाल को x। स्टीमर, नाव, तैराक की चाल को क्या मानना है, x किलोमीटर पर घंटा या मीटर पर सेकेंड। यानी हमेशा मेरे सजेशन के अनुसार हमेशा किलोमीटर पर घंटा मानना है। जबकि इस धारा को मानना है y किलोमीटर पर घंटा। क्या मानना है, y किलोमीटर पर घंटा। उसके बाद देखिए यह हो गया कि जब भी नाव धारा की बात है, स्टीमर, नाव या तैराक की चाल को x मानना है और धारा को y मानना है। हो गया। अब देखिए इसमें क्वेश्चन पूछता है कि जैसे मान लीजिए यह इसमें नाव चल रहा है इसी दिशा में और धारा भी इसी दिशा में। तो क्वेश्चन कहता है कि दिशा में ये जो स्टीमर या नाव या तैराक की चाल, दिशा में स्टीमर कोई एक नाम रहेगा, स्टीमर, नाव या तैराक की चाल क्या होता है जी, हमेशा जोड़ दिया जाता है। क्यों, देखिए मान लीजिए पानी है, उसी दिशा में हम भी चल रहे हैं तो पानी उसी दिशा में बह रही है, उस दिशा में चलेंगे तो मेरा भी चाल बढ़ जाएगा और पानी के चाल भी बढ़ जाएगा। इसलिए पढ़ा जाता है। अक्सर लोग भूल जाते हैं कि प्लस होगा कि माइनस। जैसे ट्रेन के चैप्टर में बताए थे, जब 2 ट्रेन एक ही दिशा में चलता है तो उनकी चाल को घटा दिया जाता है। जबकि तैराक या नाव या स्टीमर की बात होता है तो हमेशा जोड़ दिया जाता है। कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि दिशा में हमेशा स्टीमर, नाव और तैराक की चाल बढ़ता है। क्यों बढ़ता है भाई, पानी बह रहा है, हम भी उसी दिशा में जा रहे हैं तो दोनों आदमी की चाल बढ़ जाएगा, इसलिए पॉजिटिव होता है। जबकि इस धारा हो गया यहाँ क्या, दिशा में स्टीमर या नाव की चाल को हमेशा जोड़ा जाता है, जबकि इसकी विपरीत रहे, क्या रहे, विपरीत में कहेगा स्टीमर या नाव या तैराक की चाल हमेशा इसमें क्या होता है, घटा दिया जाता है। यानी इन दोनों को घटा दिया जाता है। तो हम कह सकते हैं स्टीमर या नाव या तैराक की चाल क्या हो जाएगा, दोनों के चाल क्या है, जुटना है तो x + y हो जाएगा। जबकि इसमें क्या हो जाएगा, घटाना है तो x - y होगा, क्योंकि घटाने के लिए कह रहे हैं जब एक दूसरे के विपरीत जाए तब। अब देखिए इसका अगला क्वेश्चन कैसा होगा, देखिए इस पे कैसे आधारित क्वेश्चन होगा। नंबर 1, क्वेश्चन 1, एक तैराक की चाल धारा की दिशा में। देखिए यहाँ तैराक की बात हुआ है तो तैराक की चाल को क्या मानेंगे, तैराक की चाल को माना जाएगा x किलोमीटर पर घंटा। फिर यहाँ धारा है तो धारा की चाल क्या माना जाएगा, धारा की चाल को माना जाएगा y किलोमीटर पर घंटा। जब भी तैराक
बात का है चाहे नाव या स्टीमर, उसकी चाल को x माना जाएगा जबकि धारा को y माना जाएगा। नहीं, यह धारा की दिशा में है। क्या है? धारा की दिशा में। किस में है जी? धारा की दिशा में। तो धारा की दिशा में ना तैराक की चाल क्या होता है? जुड़ जाता है ना। तो तैराक की चाल, दोनों के चाल को जोड़ेंगे यानी x प्लस y करेंगे। तो यहाँ पे चाल देखना है तो कितना चाल दिया है जी? 10 किलोमीटर। यहाँ 10 किलोमीटर लिखेंगे ना, 10 किलोमीटर पर घंटा। जबकि इसकी विपरीत में, तो विपरीत में चाल क्या कहता है? घटा दिया जाता है। तो कितना है जी इसकी चाल? 6 किलोमीटर पर घंटा। देखिए हम लोग 10th क्लास में पढ़ेंगे बहुत सारे ऐसे इक्वेशन सॉल्व कैसे किया जाता है। प्लस माइनस को एलिजिबल काट दिया जाता है। जैसे प्लस प्लस कैंसिल हो गया तो 1 + 1 कितना हुआ? 2x। और यह 10 6 16 हो जाएगा। x बराबर कितना हो जाएगा? 8। 2 से कट जाएगा 8, यानी हमारा तैराक की चाल हो गया 8। तथा अब इस 8 का वैल्यू इसमें रख देंगे तो y का वैल्यू निकल जाएगा। देखिए x का वैल्यू 8 रखेंगे तो y का वैल्यू इधर आके 8 से घट जाएगा तो कितना हो जाएगा? फिर से लिख दिए, x + y बराबर 10। x का वैल्यू 8 है प्लस y का वैल्यू y = 10। तो y बराबर कितना? 8 उधर चला जाएगा तो घट जाएगा, कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा है तैराक की चाल कितना आया? 8, जबकि धारा की चाल कितना आया जी? 2। आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 2, एक नाव धारा की दिशा में। देखिए नाव आ गया तो नाव की चाल को क्या लिखेंगे जी? x लिखेंगे। हो गया। धारा की दिशा में 6 किलोमीटर, तो दिशा में जोड़ा जाता है चाल को। तो पहले देखिए यहाँ धारा, जब नाव होगा तो धारा पक्का आएगा तो इसका y होगा। तो नाव और धारा की चाल को दिशा में क्या होता है? जोड़ा जाता है। तो दोनों की चाल दिया क्योंकि लिखा है दिशा में, तो इसका कितना है? 6। तो बराबर 6। जबकि इसकी धारा के विपरीत इसकी चाल कितना है? 4 है। यानी दिशा में विपरीत क्या होता है? माइनस होता है। तो बराबर 4 हो जाएगा। तो शांत जल में नाव की चाल यानी x का वैल्यू और धारा की चाल यानी y का वैल्यू ज्ञात करना है। देखिए 2 इक्वेशन हो गया, इसे काट सकते हैं। प्लस माइनस कैंसिल हो गया। 1 + 1 कितना हो जाएगा? 2 प्लस हो जाएगा, x हो जाएगा। 6 4 10 हो जाएगा। x बराबर कट जाएगा तो 5। इस 5 का वैल्यू इसमें रख देंगे तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा जी? x का वैल्यू 5 रखेंगे तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा? 1। तो हमसे पूछा है x का वैल्यू, यानी x का 5 हो गया, y का 1 हो गया आंसर। टाइप नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 1 कि शांत जल में एक नाव 13 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है तथा धारा की चाल 4 किलोमीटर प्रति घंटा है। तो धारा की दिशा में 68 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? यानी हमसे पूछा है कि कुल दूरी हमें 68 किलोमीटर जाना है धारा की दिशा में, यानी जिस दिशा में पानी बह रही है उसी दिशा में एक नाव भी जा रहा है। तो 68 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? तो इसके लिए देखिए समय पूछा है यानी t का वैल्यू, तो d/, हम लोग s चाहिए। तो d तो हमको दिया है, s दिया है? नहीं दिया है। तो s पहले हम लोग निकालेंगे। यानी तो कह रहा है कि शांत जल में एक नाव, तो नाव जो है 13 किलोमीटर प्रति घंटा की। देखिए शांत की बात कर रहा है, इसका अर्थ है यह नाव का वैल्यू है, यानी x का वैल्यू है। क्या है? x का वैल्यू कितना है? 13 किलोमीटर पर घंटा। जब भी शांत की बात कहेगा तो उसमें जो तैरने वाले होते हैं वह x का वैल्यू हो जाता है। तथा धारा की चाल देखिए आराम से दे दिया है, y का वैल्यू 4 किलोमीटर पर घंटा दिया हुआ है। तो कह रहा है धारा की दिशा में, तो धारा की दिशा में चाल को क्या किया जाता है जी? जोड़ा जाता है। क्या किया जाता है? जोड़ा जाता है। तो 13 और 4 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? 17 किलोमीटर पर घंटा। तो हमें चाल निकल गया। अब दूरी भी दिया है कितना जी? दूरी दिया है 68 किलोमीटर। कितना दिया है? 68 किलोमीटर। तो समय पूछा है कितना समय लगेगा? तो 68 बटा चाल कितना? 17। 17 चौका 68 यानी 4 घंटा। ये रहा हम लोग का आंसर। देखिए अगला क्वेश्चन कैसे बनेगा। देखिए टाइप नंबर 2 का क्वेश्चन नंबर 2 कि एक नाव धारा की दिशा में 24 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में तय करती है। अब देखिए यह नाव जो है धारा की दिशा में, हमें चाल से मतलब है, तो यहाँ चाल नहीं दिया तो इसके लिए दिया है देखिए यह दूरी है, यह समय। तो दूरी बटा समय चाल देता है। तो यह देखिए धारा को मानते हैं, नाव है तो नाव की चाल कितना? x तथा धारा की चाल कितना? y हो गया। तो कह रहा है एक नाव धारा की दिशा में, तो धारा की दिशा में चाल को जोड़ दिया जाता है यानी x + y। यहाँ चाल लिखना चाहिए, कितना चाहिए? चाल है। तो यहाँ चाल नहीं दिया है तो लेकिन इसके लिए हेल्प दिया है कि यह दूरी है, यह समय है। तो दिशा में तो दूरी बटा समय
चाल होता है, कितना है जी 24/4 यानी 6 चौका 24 यानी x प्लस वाई बराबर 6 हो गया। तथा धारा के विपरीत में चाल को घटा दिया जाता है। कितना दूरी देखिए, कह रहा है कि इतना ही दूरी, कितना दूरी जी 24 है 6 घंटा में, तो 24/6 तो 6 चौके 24 यानी x माइनस वाई बराबर 4 हो गया। इसको सॉल्व कर देंगे तो 2x बराबर 10, x बराबर 5 हो जाएगी। इस x का वैल्यू इसमें रख देंगे तो y का वैल्यू 1 हो जाएगा। तो कह रहा है कि शांत जल में नाव की चाल, नाव का मतलब क्या होता है x का वैल्यू कितना है 5, ये रहा है आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए टाइप नंबर 3 क्वेश्चन नंबर 1 कि एक नाविक धारा की दिशा, अनुदिश लिखा है, दिशा नहीं लिखिए, देखिए यहाँ पे अनुदिश, तो याद रखिएगा अनुदिश का मतलब होता है दिशा में। अनुदिश का मतलब क्या होता है दिशा में, जबकि प्रतिकूल कहेगा, इसमें ऐसा नहीं है, लेकिन जब कहेगा तो प्रतिकूल का मतलब होता है विपरीत में। क्या होता है विपरीत में, यह समझ गए। तो यहाँ कह रहा है कि एक नाविक धारा के अनुदिश 5 मिनट में 1 किलोमीटर की गति से तथा धारा के विपरीत 1 घंटे में 6 किलोमीटर गति से नाव खेता है। तो धारा का वेग ज्ञात करें। धारा के वेग कहने का अर्थ है y का वैल्यू ज्ञात करें। तो हम लोग ये नाविक है तो नाविक का पता होता है कि क्या होता है, उसकी चाल x होता है। तो यहाँ कह रहे हैं कि अनुदिश, तो अनुदिश का मतलब क्या हुआ दिशा में, तो दिशा में x प्लस वाई, यहाँ चाल होना चाहिए। तो देखिए फिर इसमें नहीं दिया है चाल, यहाँ टाइमिंग दिया है, यहाँ क्या है दूरी दिया है। तो दूरी बटा क्या होता है चाल। तो देखिए यहाँ किलोमीटर है, जबकि यहाँ क्या है जी मिनट है। तो हम किसी एक यूनिट में, देखिए हम बताए थे जब दूरी किलोमीटर में है तो हमें समय घंटा में होना चाहिए, तो यहाँ मिनट में। तो 1 मिनट में कितना घंटा होता है, तो 1/60 घंटा होता है। तो 1 नीचे लिखेंगे 60 ऊपर चला जाएगा, तो काट देंगे तो हो जाएगा 12, यानी x प्लस वाई बराबर 12, जबकि इसकी विपरीत में घटा देंगे x माइनस वाई। तो 1 घंटा में 6 किलोमीटर, देखिए तो 6/1 तो बराबर 6 हो जाएगा। यह 2 इक्वेशन पूछा हमसे धारा के, देखिए इसी में आंसर हो जाएगा। धारा अगर यह प्लस माइनस घटाएंगे तो x का वैल्यू निकलेगा, तो हमें फिर इसमें पुट करेंगे तब y का वैल्यू है। उससे अच्छा है कि हम इसका साइन चेंज कर देते हैं, इससे साइन चेंज कर दिए, देखिए x कैंसिल हो गया, y 2y हो जाएगा। यह 12 में से 6 हो जाएगा 6, यानी y बराबर कितना 3। यही हमने पूछा है कि धारा के बाद वेग कितना होगा, आंसर हो गया। चलिए अब अगला टाइप क्वेश्चन है ऑप्शन के अनुसार। देखिए क्वेश्चन कैसे होगा, देखिए टाइप नंबर 3 का अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति नदी में 48 किलोमीटर की दूरी 48 किलोमीटर दूरी तक जाने तथा वापस आने में 14 घंटा जा रहा है। कि देखिए यानी उसके जो दूरी जो है, जो व्यक्ति के द्वारा जो तय कर रहा है 48 किलोमीटर, वह जा रहा है और फिर आ भी रहा है। इसका अर्थ है कि कहेंगे तो वह धारा की दिशा में भी जाएगा और एक विपरीत में भी आएगा। किस में आएगा जी, विपरीत दिशा में भी आएगा। तो टोटल में तो कितना जी 14 घंटा लगा रहा है। तथा धारा की दिशा में जितने समय में वह 4 किलोमीटर जाता है, उतने ही समय में वह धारा के विपरीत 3 किलोमीटर दूरी तय करता है। तो धारा की गति और व्यक्ति की चाल ज्ञात करें। देखिए जब इतना सारा क्वेश्चन रहे, इस टाइप के क्वेश्चन रहे, तो हम अक्सर ऑप्शन से बनाते हैं, बहुत मज़ा आता है बनाने में। चलिए देखिए पहले हम सेटिंग करते हैं। सेटिंग कैसे, इक्वेशन बना के सेटिंग करेंगे। करें एक व्यक्ति नदी में 48 किलोमीटर दूरी तक जाने तथा वापस आने में, मान लीजिए धारा की दिशा में गया फिर उसके विपरीत आएगा, तो दिशा में चाल को क्या जाता है। तो देखिए अब यह चाल पता चल जाएगा, क्या जी चाल, क्या तो चाल होता है दिशा में x प्लस वाई, अब विपरीत होता है x माइनस वाई। तो देखिए दूरी कितना है 48, तो यह दूरी बटा चाल कुछ समय लेगा, फिर यह दूरी बटा चाल कुछ समय लेगा, तो टोटल समय मिल गया है 14 घंटा। सब यूनिट सेम है। फिर कह रहा है कि वह जितने समय में 4 किलोमीटर जाता है, उतना ही समय धारा की विपरीत यानी दिशा में जा रहा है जितना समय में। तो देखिए समय में जा रहा, समय की बात करते, समय का फॉर्मूला क्या होता है दूरी बटा चाल, तो चाल प्लस हो जाएगा। यहाँ देखिए उतना ही समय में कितना 3 किलोमीटर दूरी तय करता है। तो देखिए दूरी बटा चाल समय निकला, यह 3
बटा x माइनस ये अभी क्या देगा समय, तो समय समय के बराबर है। अब हम लोग क्या करेंगे, धारा की गति और व्यक्ति गति ऑप्शन में दिया है तो हम इसको चेक करके सेटिस्फाइड करेंगे। अगर इतना और आ गया और ये एक दूसरे के इक्वल आ गया तो जो इक्वल सेटिस्फाइड करेगा जो ऑप्शन वही हम लोग का आंसर हो जाएगा। जैसे मान लीजिए हम 1 और 7 रखते हैं, यह पहले धारा की बात करें तो यह धारा की चाल होगा और व्यक्ति की यह होगा। तो यदि यह y का वैल्यू हो जाए यह x का वैल्यू तो पुट करते हैं। देखिए x प्लस वाई 7 1 8 8 6 48 और 7 में से एक 6 घट जाएगा तो कितना होगा 8 होगा, 8 6 14 हुआ। अब यहाँ देखिए 4 हुआ, x का वैल्यू देखते हैं, x का वैल्यू 7 है तो 7 y का वैल्यू 1 है। इधर 3 यहाँ 7 में से एक जाएगा 4 हो जाएगा 8 बराबर 3/6, 3 दूनी 6 4 दूनी 8, यह एक यानी 1/2 और यह 1/2 दोनों इक्वल हो गया और यह भी 14 की इक्वल हो गया। इसका अर्थ है कि ऑप्शन नंबर 1 हम लोग का आंसर हो जाएगा। जब उसी तरह इसको भी चेक करेंगे तो दोनों इक्वल नहीं आएगा तो इसका अर्थ है यह कोई भी ऑप्शन नहीं आंसर होगा। अब इस तरह पूरी बुक बनाइए। टोटल क्वेश्चन जो है 22 को है, कितना जी 22 है। आप बनाइए, दिक्कत होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में इसका क्वेश्चन नंबर भेज दीजिएगा, हम उसे फिर अगले वीडियो में बनाकर भेज देंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगला चैप्टर।